जल्दी हेलो जल्दी से गाइस, इस साफ कर वीडियो को देता एंड हूँ। तक देखिए। अबे कल्लू जल्दी से अड्डे पे आ जा। बेरोजगार कहीं के, चल भाग यहाँ से। आ जाता है कहाँ से मुंह उठा के। अबे क्या कर रहा है, जल्दी से अड्डे पे आना। अरे मैं अभी आया। तेरी इतनी हिम्मत कि बिना परमिशन के चला गया। आज तो तेरा वो हाल करूंगी कि तू जीवन भर याद रखेगा। लगता है दोनों कमीना इधर ही गया होगा। तू उधर जा और मैं इधर से भाग जाता हूँ। आज तो उस चुड़ैल को अच्छे से सबक सिखा दिया। अगर ये क्यों वीडियो गए? पसंद आगे आई हो तो बढ़ो ना। लाइक अरे, मैं सब्सक्राइब तुमसे करना ना डरता भूले। थोड़ी तब ना तक के लिए हूँ। तो धन्यवाद, फिर पीछे थैंक क्यों यू। हट रहे हो? ये ले। वाह भाई, तूने तो कमाल कर गुंडा दिया। है भाई, गुंडा।